जूते तो पहन लेते। वो जे पुराने हो जाएंगे। अरे ईशान भाई, मरने के बाद इसको अपने साथ ले जाने का विचार है क्या? बिरयानी लिया। सॉरी, आई कुडंट अंडरस्टैंड। व्हाट आर यू सेइंग? आए जे क्या आफत बोल रहे हो? इसे तो इंग्लिश में गाली बक दो तो तारीफ समझेगा। कैन यू टेल मी? लो भाई साहब, हक दिया। अबे इन लोगों को शर्म उरम का लिहाजे नहीं है साले को। क्या हुआ? लेकिन इंसान को इज्जत उसका हुलिया उसके कपड़े देखकर नहीं, दिल देखकर देनी चाहिए। जो छपरी ईशान भाई के पास बिल्कुल नहीं है।